everyone, welcome back to another exciting episode of MySQL. In this video, we are going to explore joins. So here is the outline. We will discuss inner joins followed by outer joins. Next up, we have cross joins. But wait, there is more. We will also be tackling equijoin, non-equijoins and the natural join. Alright then, let's get started. We are gonna understand what is join. Join kya hota hai? It is used to retrieve data from two or more tables. Join is nothing but a query when we want to retrieve data from more than two tables, we use it. When we don't want a single table to be huge with lot of fields, we can break down the data into two tables. Then we use joins to retrieve data from more than two tables. So here are the different joins available in MySQL. The first one is inner join. The second one is outer join. Outer join is again categorized into two types, that is left and right join. And the third type of join is cross join. Let's try to understand all these joins in detail. Hum sabse pehle proceed kar rahe with the cross join. So what's the cross join? Cross join ka use hum karte hai jab hume sare records chahiye hote hai from both the tables. So look at this diagram. If we have two tables named table 1 and table 2, we will get all the records from both the tables. For cross join, we have to follow this syntax. ये भी हम select command के साथ ही use कर रहे हैं because we are gonna display the records. Select के बाद हम लिख रहे होंगे required column names followed by from keyword, then we are going to mention table 1. उसके बाद हम लिख रहे होंगे keyword cross join, then we are going to specify the name of the table 2. जब हम cross join apply करते हैं two tables पे तो हमें cartesian product मिल रहा होगा. जो मैथ स्टूडेंट्स हैं उन्हें पता है कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है. हम इसे एक एग्जांपल के साथ समझ लेते हैं. लेट्स कंसीडर वन सिंपल टेबल नेम ए जिसमें सिर्फ ए की फील्ड है और ये उसका डेटा है. हम जॉइन का यूज कर रहे हैं तो हमें और एक टेबल चाहिए. द नेक्स्ट टेबल इज बी. टेबल बी ऑल्सो हैज वन फील्ड विद दिस डेटा. नाउ लेट्स अप्लाई द क्रॉस जॉइन ऑन दीज टू टेबल्स. So we have to write the query like this. Select star from A cross join B. Hum pehle mention karte hai table 1 and then table 2. Now look at the output of this query. This is the Cartesian product of the records. Hum Cartesian product ko is diagram se samajh lete hai. Ye table A hai and this is table B. Table A ka first record combine ho raha hai with both the records of the table B. So we are getting this type of content 1A, 1B. In the same way, now the second record will combine with the first record of second table as well as with the second record. In this way, now the third record also will get combined with the first record and the second record. That's why we are getting the content 3B and 3A. टेबल ए में थ्री रिकॉर्ड्स एंड टेबल बी में टू रिकॉर्ड्स थे तो इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा और हमें टोटल सिक्स रिकॉर्ड्स मिल रहे हैं. नाउ लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस क्रॉस जॉइन विद सम रियल लाइफ एग्जांपल. हमने स्टूडेंट्स का डेटा टू टेबल्स में डिवाइड कर दिया है. द फर्स्ट टेबल इज स्टूडेंट पर्सनल डिटेल एंड द सेकेंड टेबल इज स्टूडेंट्स एकेडमिक डिटेल. सो व्हेन वी विल अप्लाई द क्रॉस जॉइन ऑन दीज टू टेबल्स, वी विल गेट द कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ ऑल द रोज. So let's consider students personal detail with these four fields. And the second table is students academic details with these fields. You can take any two tables of your choice or uske fields bhi aap apne according design kar sakte hai. Aapne is do table mein ye to note kar hi liya hoga ki humne ek column common rakha hai taki hum dusre joins bhi is pe apply kar sake. In cross join it is not necessary to have the common column. हमने प्रीवियस एग्जांपल में देखा उसमें भी कोई कॉमन कॉलम नहीं था, फिर भी हमें कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ द रोज मिल रहे थे. नाउ लेट्स चेक आउट द क्वेरी. सिलेक्ट स्टार फ्रॉम फर्स्ट टेबल इज स्टूडेंट पर्सनल डिटेल क्रॉस जॉइन एंड द नेम ऑफ द सेकेंड टेबल दैट इज स्टूडेंट्स एकेडमिक्स. सो हियर इज द आउटपुट ऑफ द क्वेरी. ये आउटपुट तो अब आपको समझ में आ ही गया होगा. हमें टोटल 12 रिकॉर्ड्स मिल रहे हैं बिकॉज वी हैव थ्री रिकॉर्ड्स इन द फर्स्ट टेबल एंड फोर रिकॉर्ड्स इन द सेकेंड टेबल. देर इज वन मोर वे टू राइट क्रॉस जॉइन. चेक आउट दिस क्वेरी. सिलेक्ट स्टार फ्रॉम फर्स्ट टेबल नेम कॉमा सेकेंड टेबल नेम. दिस क्वेरी ऑल्सो विल प्रोड्यूस द सेम रिजल्ट.
If we don't mention anything, it will consider as cross join. हम select command को तो जानते ही है, we are familiar with it. When we use star in the query, means we get all the fields in the output. यहाँ पे भी हमें ये first table का data मिल रहा है, followed by all the fields of the second table. But what if we don't want all the fields of both the tables? We can mention here column list. But जब भी हम data two or more tables से retrieve करते हैं, we may face some problem. What's that problem? We can note here in the first table we have a column name, roll number, and in the second table also we have a column name, roll number. So it may create ambiguity. So in case of join, if you want to display the selected column, for that we have to follow this format. तो जो भी फील्ड हमें चाहिए है उसका टेबल नेम हमें सबसे पहले मेंशन करना है, फॉलोड बाय डॉट, और फिर हम स्पेसिफाई कर रहे होंगे फील्ड नेम. तो इस क्वेरी को हम चेक कर लेते हैं. सिलेक्ट स्टूडेंट पर्सनल रोल नंबर, मतलब हमें चाहिए रोल नंबर फ्रॉम दिस टेबल. सो दिस इज द फर्स्ट फील्ड गोइंग टू डिस्प्ले, एंड द सेकेंड फील्ड इज स्टूडेंट पर्सनल डॉट नेम. Means this name column from student personal table is going to display. Now let's check out the third column. This belongs to students academic. The admission number from student academic table is going to display. The rest of the query is same, from student personal cross join students academics. तो output से तो ये clear है ही, first column roll number, second column name, and the third column is admission number. Cross join से हमें मिलता है Cartesian product, that's why we are getting this output. It's time to execute queries. सबसे पहले use database से आपको database select कर लेना है. हम समझ लेते हैं Cartesian product with these small tables. Now let's extract the data from both tables. Select star from, the first table name is A. Now let's write cross join and name of the second table, that is B. इस तरह हमें records तो मिल गए हैं दोनों table से, जो कि Cartesian product के format में है. If we don't mention cross join, also we will get the same result. Let's try that. Select star from A comma B, and there you have it. We got the same result. So default join is cross join. Now let's apply cross join on these two tables. अगर आपके पास ये table created नहीं है तो इसे create कर लीजिए. So the query will be select star from, the first table name is students personal. Then we have to write cross join followed by name of the second table, that is students academics. तो इस तरह हमें इन दो table के records का Cartesian product मिल रहा है. होप आपको क्रॉस जॉइन समझ में आ गया होगा. नाउ लेट्स राइट द क्वेरी टू डिस्प्ले द सिलेक्टेड कॉलम. वी आर गोना प्रिंट वन कॉलम फ्रॉम द फर्स्ट टेबल, दैट इज RNO. फॉर दैट वी हैव रिटन फर्स्ट टेबल नेम देन द कॉलम नेम. अब हम एक कॉलम सेकेंड टेबल से प्रिंट कर लेते हैं, दैट इज एडमिशन नंबर फ्रॉम द सेकेंड टेबल. लेट्स राइट फ्रॉम एंड द नेम ऑफ द first table, that is student personal, followed by cross join and then name of the second table, that is students academics. इस तरह हमने selected column print कर लिए है. हमें Cartesian product ही मिल रहा है, लेकिन हम सारे fields print नहीं कर रहे हैं, दो ही fields print कर रहे हैं. Let's move ahead with the next type of join, that is inner join. इनर जॉइन से हमें ऐसे रिकॉर्ड्स मिलते हैं जो मैचिंग रिकॉर्ड्स होते हैं बोथ द टेबल में, मतलब जो कॉमन रिकॉर्ड्स होंगे दोनों टेबल में वही हमें डिस्प्ले हो रहे होंगे. तो इसका हम सिंटैक्स समझ लेते हैं. हमें लिखना है सिलेक्ट, उसके बाद हम स्पेसिफाई कर रहे होंगे कॉलम नेम्स. सारे कॉलम्स चाहिए तो हम तो यूज करते हैं स्टार, फॉलोड बाय फ्रॉम, देन वी हैव टू मेंशन द फर्स्ट टेबल नेम. उसके बाद हम लिखेंगे इनर जॉइन. इनर जॉइन के बाद हम स्पेसिफाई करेंगे टेबल टू. हमें यहाँ पे सिर्फ मैचिंग रिकॉर्ड्स ही चाहिए है, इसलिए हम यूज करेंगे ऑन क्लॉज का. और ऑन क्लॉज के साथ हम ये कंडीशन लिख रहे होंगे. हम इस कंडीशन में कॉलम नेम चूज कर रहे हैं जो कॉमन है बोथ द टेबल्स में. पहले हम उसे लेंगे टेबल वन से और फिर हम उसे ले रहे होंगे फ्रॉम द टेबल टू. अगर हमें इनर जॉइन टेबल पे अप्लाई करना है तो हमें एक कॉमन कॉलम रखना ही होगा. इनर जॉइन के लिए भी हम सेम ही टेबल रेफर कर रहे हैं,
हमने इसीलिए ही बिगिनिंग में एक कॉलम कॉमन यहाँ पे ले लिया था जो कि था रोल नंबर, तो हम उस पे इनर जॉइन अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए हमारी क्वेरी कुछ इस तरह की होगी, सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट पर्सनल, ये हमारा टेबल वन है। फिर हमने लिखा इनर जॉइन, देन वी आर गोइंग टू स्पेसिफाई टेबल टू। उसके बाद हम यूज कर रहे हैं ऑन क्लॉज का और हमें ये इक्वल कंडीशन मेंशन करना है। जो भी कॉमन कॉलम है वो हम ले रहे हैं फ्रॉम द टेबल वन और इक्वल टू साइन के साथ हम उसे कंपेयर कर रहे हैं विद द कॉलम नेम फ्रॉम द टेबल टू। क्वेरी के आउटपुट से हमें ये पता चल रहा है सिर्फ कॉमन कॉलम्स ही डिस्प्ले हो रहे हैं। यहाँ पे अगर हम चेक करें तो 101 यहाँ पे भी है, 101 सेकेंड टेबल में भी है, इसी तरह 102 भी दोनों टेबल में अवेलेबल है, इसलिए हमें इस तरह का आउटपुट मिल रहा है। जब हम जॉइंस के साथ वर्क करते हैं, हमने देखा हम दो या दो से ज़्यादा टेबल्स पे वर्क करते हैं और हर बार हमें टेबल नेम मेंशन करना होता है। अगर टेबल नेम कॉम्प्लिकेटेड है तो क्वेरी भी कॉम्प्लिकेटेड ही नज़र आती है। तो उसके लिए क्या हमारे पास कुछ सॉल्यूशन है? तब हम यूज़ कर सकते हैं टेबल एलियस। टेबल एलियस से हम टेबल को एक टेम्पररी नेम दे रहे होंगे जो एक सिंप्लीफाइड वर्शन होगा उसका, और हम उसे यूज़ कर रहे होंगे इन प्लेस ऑफ कॉम्प्लिकेटेड टेबल नेम। तो उसे हम किस तरह करते हैं ये हम चेक कर लेते हैं। क्वेरी में हमने सबसे पहले लिख लिया है सिलेक्ट कमांड को और जो भी हमें कॉलम्स डिस्प्ले करना है उसका नेम हम मेंशन कर रहे हैं। कॉलम नेम तो हम टेबल नेम के साथ देते हैं, लेकिन हमारे पास तो ऐसा कोई टेबल है ही नहीं, फिर ये कहाँ से आया? ये टेबल एलियास है, हमने टेबल को रीनेम कर दिया है। लेकिन अब हम ये रीनेम कहाँ करेंगे? जहाँ पे भी हम टेबल नेम स्पेसिफाई कर रहे होंगे जस्ट उसके बाजू में उसका रीनेम हम लिख रहे होंगे। क्वेरी को कंटिन्यू करते हुए हमने लिखा है फ्रॉम, फिर हमें मेंशन करना होता है फर्स्ट टेबल का नेम, वो हमने कर दिया। उसी के बाजू में एक स्पेस के साथ हम उसका एलियास मेंशन कर लेंगे। तो अब स्टूडेंट पर्सनल के जगह हम लिख सकते हैं पी। ये तो हमने रीनेम कर दिया टेबल वन को, अब हमें रीनेम करना है टेबल टू को। तो क्वेरी कंटिन्यू कर लेते हैं, हमने लिखा इनर जॉइन, फिर हमें मेंशन करना होता है टेबल टू, नेक्स्ट हमने उसको रीनेम कर दिया विद ए। तो अब जहाँ पे भी हमें स्टूडेंट एकेडमिक्स मेंशन करना है हम ए लिख सकते हैं। तो जब हम क्वेरी को कंटिन्यू कर रहे हैं विद द ऑन क्लॉज, हमने यहाँ पे इंस्टेड ऑफ फर्स्ट टेबल पी लिख दिया और इंस्टेड ऑफ सेकेंड टेबल ए लिख दिया, क्योंकि हमने टेबल को रीनेम कर दिया है विद दीज नेम्स। एंड आउटपुट इज क्लियर, वी आर गेटिंग द कॉमन रिकॉर्ड्स मैचिंग रिकॉर्ड्स फ्रॉम बोथ द टेबल्स विद द स्पेसिफाइड कॉलम्स। हम इनर जॉइन क्वेरी भी एग्जीक्यूट कर लेते हैं। सिलेक्ट स्टार फ्रॉम फर्स्ट टेबल इज स्टूडेंट पर्सनल इनर जॉइन, देन वी हैव टू मेंशन द सेकेंड टेबल नेम दैट इज स्टूडेंट्स एकेडमिक्स। नाउ लेट्स राइट द ऑन क्लॉज, हमें मैच करना है रोल नंबर फ्रॉम द फर्स्ट टेबल, सो स्टूडेंट पर्सनल डॉट आर एन ओ इक्वल्स टू हम मैच कर रहे हैं विद द सेकेंड टेबल, सो स्टूडेंट्स एकेडमिक डॉट रोल नंबर। तो इस तरह सिर्फ ये दो रिकॉर्ड्स ही कॉमन रिकॉर्ड्स है, मैचिंग रिकॉर्ड्स है बोथ द टेबल्स में जो डिस्प्ले हो रहे हैं। नाउ लेट्स राइट क्वेरी टू प्रिंट द सिलेक्टेड कॉलम्स विद द टेबल एलियास। फर्स्ट टेबल को हम नाम दे रहे हैं पी एंड वी आर गोइंग टू सिलेक्ट आर एन ओ फ्रॉम द फर्स्ट टेबल। लेट्स टेक वन मोर फील्ड दैट इज नेम फ्रॉम द फर्स्ट टेबल। Now let's take one field from the second table and we are going to rename it as A. So A dot admission number. Now it's time to write from clause. We need to mention the name of the first table that is student personal. Now we are gonna give table alias. So let's mention as P here. Continue the query. We have to write inner join name of the second table that is students academic. Rename it as A. Now it's time to write on clause. So first table name is P. We have to match both the columns. Let's match it with the second table. And there you have it. We are getting the matching records and displaying only the specified columns. Hope you understood inner join. Try out with the different variations. हमने क्रॉस जॉइन और इनर जॉइन तो स्टडी कर लिया है, नाउ इट्स टाइम टू स्टडी आउटर जॉइन, सो लेट्स मूव अहेड। विद आउटर जॉइन आल्सो वी आर गोना गेट द मैचिंग रिकॉर्ड्स एंड वी आर गोइंग टू स्टडी द टू टाइप्स ऑफ आउटर जॉइन, द फर्स्ट इज लेफ्ट जॉइन एंड द सेकेंड वन इज राइट जॉइन।
यू कैन राइट दिस आउटर बट इट्स ऑप्शनल। हम पहले समझ लेते हैं लेफ्ट जॉइन क्या है। लेफ्ट जॉइन जब भी हम अप्लाई करते हैं दो टेबल पे तो पहले टेबल का तो पूरा डेटा डिस्प्ले हो जाता है और अगर सेकेंड टेबल में मैचिंग रिकॉर्ड्स है तो सिर्फ मैचिंग रिकॉर्ड्स ही प्रिंट हो रहे होंगे। अगर मैच नहीं है तो हमें नल मिल रहा होगा। हमें ये कंसेप्ट एग्जाम्पल के साथ क्लियर हो जाएगा। लेट्स चेक आउट द सिंटेक्स देन। ये क्वेरी एग्जैक्टली इनर जॉइन की तरह ही हमें लिखना है बट इंस्टेड ऑफ इनर जॉइन वी आर गोना राइट लेफ्ट जॉइन। वी आर गोना कंसिडर द सेम टू टेबल्स फॉर लेफ्ट जॉइन ऑल्सो। हम इसे टेबल वन और टेबल टू कॉल करने के बजाय हम इसे लेफ्ट टेबल और राइट टेबल कंसिडर करेंगे तो हमें ये क्वेरी ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। तो इस तरह टेबल वन है लेफ्ट टेबल और टेबल टू है राइट टेबल। जब हम इन दो टेबल्स पे लेफ्ट जॉइन अप्लाई करेंगे तो जो लेफ्ट टेबल है उसका पूरा डेटा हमें मिल रहा होगा एज वेल एज जो भी मैचिंग रिकॉर्ड्स होंगे राइट टेबल में वो हमें मिल रहे होंगे। तो लेफ्ट जॉइन में जो टेबल वन होता है या फिर जो लेफ्ट टेबल होता है उसके पूरे रिकॉर्ड्स डिस्प्ले हो रहे होंगे, इसीलिए इसे लेफ्ट जॉइन कहा जाता है। इसके लिए हम क्वेरी किस तरह लिखेंगे वो चेक कर लेते हैं। सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट पर्सनल, दिस इज टेबल वन, नाउ वी विल कॉल इट एज अ लेफ्ट टेबल। फिर हमें लिखना है लेफ्ट जॉइन क्योंकि हम अप्लाई कर रहे हैं लेफ्ट जॉइन, फॉलोड बाय द नेम ऑफ द सेकेंड टेबल और ये है राइट टेबल। देन वी हैव टू राइट द ऑन क्लॉज और ये कंडीशन तो हम सेम ही लिख रहे हैं एज इनर जॉइन। जब भी हमें मैचिंग रिकॉर्ड्स चाहिए होते हैं हम मैचिंग कॉलम पे ही वर्क कर रहे होंगे। इसके आउटपुट को हम एनालाइज कर लेते हैं। फर्स्ट फोर कॉलम तो टेबल वन के है एंड द रिमेनिंग कॉलम्स आर फ्रॉम टेबल टू। फर्स्ट टेबल में या फिर हम कह सकते हैं लेफ्ट टेबल में हमारे पास थ्री रिकॉर्ड्स है तो आप देख सकते हैं ऑल थ्री रिकॉर्ड्स डिस्प्ले हो गए हैं। 101 तो हम मैच कर रहे हैं, 102 भी हम मैच कर रहे हैं तो उसके डिटेल सारे प्रिंट हो गए हैं, लेकिन 103 का कोई मैचिंग यहाँ पे नहीं है राइट टेबल में तो उसके लिए सारे वैल्यूज नल प्रिंट हो गए। आई थिंक नाउ द डेफिनेशन ऑफ द लेफ्ट जॉइन इज क्लियर। लेफ्ट जॉइन में जो भी लेफ्ट में टेबल होता है या फिर हम इसे टेबल वन कह सकते हैं उसके सारे रिकॉर्ड्स प्रिंट हो जाते हैं। इसके साथ ही अगर टेबल टू में मतलब जो राइट साइड में टेबल होता है उसमें कोई मैचिंग रिकॉर्ड्स होंगे तो प्रिंट होंगे, अदरवाइज नल प्रिंट हो जाएगा। लेट्स ट्राई आउट द लेफ्ट जॉइन। आई एम गोना पेस्ट दिस कमांड एज इट इज। नाउ लेट्स राइट लेफ्ट जॉइन। द नेम ऑफ द टेबल इज सेम सो लेट्स कॉपी एंड पेस्ट इट। द ऑन क्लॉज इज ऑल्सो सेम एज इनर जॉइन सो आई एम गोइंग टू पेस्ट दैट ऑल्सो। लेट्स एग्जीक्यूट द क्वेरी। सो लेफ्ट टेबल से पूरा डेटा डिस्प्ले हो रहा है, राइट टेबल से ओनली मैचिंग रिकॉर्ड्स प्रिंट हो रहे हैं और मैचिंग रिकॉर्ड्स नहीं है तो नल प्रिंट हो रहा है। इट्स सो सिंपल, ट्राई आउट दिस क्वेरी ऑन योर टेबल्स। आउटर जॉइन में सेकेंड टाइप है राइट जॉइन। राइट जॉइन इज जस्ट द रिवर्स ऑफ लेफ्ट जॉइन। जब हम राइट जॉइन अप्लाई करेंगे दो टेबल पे तो राइट साइड में मतलब टेबल टू से पूरे रिकॉर्ड्स डिस्प्ले हो जाएंगे और टेबल वन में या फिर लेफ्ट साइड टेबल में हमारे पास कुछ रिकॉर्ड्स होंगे तो वो डिस्प्ले हो रहे होंगे। अगर मैचिंग रिकॉर्ड्स नहीं है तो फॉर दैट रिकॉर्ड्स हमें नल वैल्यूज मिल रही होगी। सिंटेक्स इज एग्जैक्टली सेम एज लेफ्ट जॉइन, द ओनली डिफरेंस इज वी हैव टू राइट राइट जॉइन इन प्लेस ऑफ लेफ्ट जॉइन। सेम एग्जाम्पल वी आर गोना कंसिडर हियर। सो दिस इज द लेफ्ट टेबल नाउ एंड दिस इज द राइट टेबल। With the right join, we are gonna get all the records from the right table and the matching records from the left table. So here is the query. Let's check out the output. ये four fields तो table one के है, that is left table. अब हम check कर रहे हैं पहले right table का data. Right table means the table two, which is students academics. Here we had four records, तो exactly all four records print हो रहे हैं। अगर मैचिंग रिकॉर्ड्स होंगे टेबल वन में तो प्रिंट होंगे, अदरवाइज नल वैल्यूज प्रिंट होगी। तो मैचिंग रिकॉर्ड्स हमें मिल रहा है 101 और 102, तो हम देख सकते हैं यहाँ पे वो डेटा डिस्प्ले हो रहा है।
राइट टेबल में ये जो नेक्स्ट दो रिकॉर्ड्स है इसकी मैचिंग वैल्यू हमें टेबल वन में नहीं मिल रही है, दैट्स व्हाई दैट वैल्यूज आर फिल्ड विथ नल। लेट्स एग्जीक्यूट द क्वेरी फॉर द राइट जॉइन। You can check the output. We are getting all the records for the right table, that is second table, and the matching records from the table 1, and the null values are replaced for the non-matching records. In this way, we studied main four types of joins: cross join, which gives the Cartesian product; inner join, which gives only the matching record; in case of left join, we get all the records from the left table and only the matching records from the right table. But in case of right join, we get all the records from the right table and only the matching records from the left table. जब हम joins MySQL में cover कर ही रहे हैं, you may hear these type of joins also, equi join and non equi join. So let's try to understand these joins also. हम सबसे पहले समझ लेते हैं equi join क्या है. Equi join is a type of inner join. Now recall what is inner join. इनर जॉइन में हमें सिर्फ मैचिंग रिकॉर्ड्स ही मिलते हैं। इक्वी जॉइन में भी हमें मैचिंग रिकॉर्ड्स ही मिलते हैं, लेकिन हम क्वेरी कुछ डिफरेंट वे से लिखते हैं। हम यहाँ पे यूज कर रहे होंगे वेयर क्लॉज का। वेयर क्लॉज के साथ हम यूज करते हैं इक्वल टू कंपैरिजन ऑपरेटर। लेट्स चेक आउट द सिंटेक्स। हमारी ये नॉर्मल सिलेक्ट क्वेरी है, बट हम यहाँ पे वर्क कर रहे हैं दो टेबल्स पे। सिलेक्ट के बाद हम लिखेंगे कॉलम्स जो हमें डिस्प्ले करने हैं। फ्रॉम क्लॉज के साथ हम मेंशन कर रहे हैं टेबल नेम्स। यहाँ पे दो टेबल या दो से भी ज्यादा हो सकते हैं। और वेयर क्लॉज में हम कॉमन कॉलम को कंपेयर कर रहे होंगे विद द इक्वल टू साइन। इक्वी जॉइन के केस में हम क्वेरीज कैसे लिखते हैं वो हम समझ लेते हैं एक एग्जाम्पल से। हमने सेम टेबल्स ही यहाँ पे कंसिडर किए हैं। सिलेक्ट स्टार फ्रॉम, दिस इज द टेबल नंबर 1, कॉमा टेबल नंबर 2। अब हम लिखेंगे वेयर क्लॉज। वेयर क्लॉज में हम मैचिंग कॉलम्स को इक्वल टू के साथ कंपेयर कर रहे हैं, तो जो भी मैचिंग रिकॉर्ड्स है वो डिस्प्ले हो रहे होंगे। सेम क्वेरी को हमने देखा कि हम इनर जॉइन के साथ कैसे लिखते हैं। जब हम इनर जॉइन यूज करते हैं, हम ऑन क्लॉज का यूज करते हैं, लेकिन इक्वी जॉइन के केस में हम वेयर क्लॉज का यूज करते हैं। लेट्स एग्जीक्यूट द इक्वी जॉइन क्वेरी। ये स्टेटमेंट हम कॉपी कर लेते हैं, हमें ऐसे ही चाहिए। हमें सेकेंड टेबल भी यहीं पे मेंशन करना होगा, दैट इज स्टूडेंट्स एकेडमिक्स। नाउ इट्स टाइम टू राइट वेयर क्लॉज। वेयर क्लॉज में जो कंडीशन हम लिख रहे हैं वो ऑन की कंडीशन ही है। सो लेट्स कॉपी एंड पेस्ट द सेम। आउटपुट से हमें ये तो समझ में आ ही रहा है कि हमें सिर्फ मैचिंग रिकॉर्ड्स मिल रहे हैं। ये हमें इनर जॉइन में भी मिल रहे थे, बट द वे टू राइट क्वेरी इज डिफरेंट। इट्स टाइम टू चेक आउट द नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेरी, दैट इज नॉन इक्वी जॉइन। इक्वी जॉइन में हमने यूज किया कंपैरिजन ऑपरेटर इक्वल टू। नॉन इक्वी जॉइन में हम यूज कर रहे होंगे ये चार ऑपरेटर्स: ग्रेटर देन, लेस देन, ग्रेटर देन इक्वल्स टू एंड लेस देन इक्वल्स टू। सिंटेक्स एग्जैक्टली सेम ही है इक्वी जॉइन की तरह, बट इंस्टेड ऑफ इक्वल टू साइन हम इन चार में से कोई एक ऑपरेटर यूज कर रहे होंगे। लेट्स राइट वन क्वेरी टू अंडरस्टैंड नॉन इक्वी जॉइन। सिलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल 1 एंड टेबल 2। वेयर क्लॉज के साथ हम लिख रहे हैं कंडीशन। रोल नंबर जो फर्स्ट टेबल में है, इट शुड बी ग्रेटर देन द रोल नंबर फ्रॉम द सेकेंड टेबल। क्वेरी एग्जीक्यूट करने के बाद हमें इस तरह का आउटपुट मिल रहा है। लेट्स एनालाइज दिस आउटपुट। सबसे पहले हम कंसीडर करेंगे फर्स्ट रोल नंबर। लेट्स चेक आउट कि ये रोल नंबर इस रोल नंबर से बड़ा है, तो 101 से तो बड़ा नहीं हो सकता, और रेस्ट ऑफ द रोल नंबर्स तो ऑलरेडी उससे बड़े ही है, तो ये रिकॉर्ड प्रिंट नहीं हो रहा है। नाउ लेट्स चेक आउट फॉर द सेकेंड रिकॉर्ड, दैट इज 102। 102 इज ग्रेटर देन 101, येस दिस कंडीशन इज सेटिस्फाइड, दैट्स वाई दिस रिकॉर्ड इज गेटिंग प्रिंटेड। नाउ 102 विल गेट कंपेयर्ड विद द सेकेंड रिकॉर्ड। 102 इज नॉट ग्रेटर देन 102 एंड इट इज नॉट ग्रेटर देन द रेस्ट ऑफ द रिकॉर्ड्स ऑल्सो। नाउ मूव अहेड टू द थर्ड रिकॉर्ड, दैट इज 103। 103 विल गेट कंपेयर टू द फर्स्ट वन, दैट इज 101, येस इट इज ग्रेटर देन 101, सो इट गॉट प्रिंटेड वंस। नाउ 103 विल गेट चेक्ड विद द सेकेंड रिकॉर्ड, दैट इज सेकेंड रोल नंबर, एंड 103 इज ग्रेटर देन 102, सो इट गॉट प्रिंटेड।
But if we will proceed, we can see that 103 is not greater than the rest of the record, so it will not get printed. In this way, this type of output we got. हम non-equi join query को भी execute करके देख लेते हैं. Let's copy the where condition also. I am going to replace this equal to sign with greater than symbol. Now let's execute. So exactly same output we are getting, which we have discussed now. Hope you understood that explanation. When I was exploring join, I encountered with one more type of join, that is natural join. So let's find out this join also. Natural join एक implicit join create करता है. What does it mean? क्योंकि हमें यहाँ पे कोई भी कॉलम नेम मेंशन नहीं करना होता है जॉइन के लिए. ये ऑटोमेटिकली कंबाइन कर लेता है ऑन द मैचिंग कॉलम्स. मैचिंग कॉलम मीन्स द कॉलम्स विद द सेम नेम एज वेल एज सेम डेटा टाइप. लेट्स चेक आउट द सिंटेक्स. सिलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल 1, नेचुरल जॉइन टेबल 2. लेट्स प्रैक्टिस वन एग्जाम्पल फॉर दिस. फॉर नेचुरल जॉइन ऑल्सो वी आर गोइंग टू कंसिडर द सेम टू टेबल्स. The query will look like this. Select star from, this is the table 1, followed by natural join, and then we need to mention the name of the table 2. Look at the output. We are getting the matching records from the tables 101 and 102. So to display the matching records, we have three options. The first is inner join. The second one is equi join. And the third one just now we studied, that is natural join. Did you notice any difference in between these three joins? Let's compare all three joins. The first one is natural join. जब हम natural join apply करते हैं two tables पे, तो matching column सिर्फ एक ही बार print होता है. आप नोट कर सकते हैं रोल नंबर रिपीटेडली प्रिंट नहीं हो रहा है. वेयर एज इन केस ऑफ इनर जॉइन एज वेल एज इन इक्वी जॉइन, दिस रिपीटेड कॉलम्स आर गेटिंग प्रिंटेड. इनर जॉइन में हम यूज करते हैं ऑन क्लॉज और इक्वी जॉइन में हम यूज करते हैं वेयर क्लॉज. वी डिडंट एग्जीक्यूट द क्वेरी ऑफ द नेचुरल जॉइन. लेट्स डू इट. सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट पर्सनल. लेट्स राइट नाउ नेचुरल जॉइन एंड द नेम ऑफ द सेकेंड टेबल, दैट इज स्टूडेंट्स academics. Let's check out the output. We got the matching record or matching field is getting printed only once. Can we summarize all the joins in short? Cross join se hame milta hai Cartesian product. There are two types of outer joins. Left join ke case mein hame sare records milte hai from the left table, aur sirf matching records hame mil rahe honge from the right table. Agar matching records nahi hai to wo values null se replace ho jayegi. राइट जॉइन हमें रिटर्न करता है ऑल द रिकॉर्ड्स फ्रॉम द राइट टेबल, और सिर्फ मैचिंग रिकॉर्ड्स हमें मिल रहे होंगे फ्रॉम द लेफ्ट टेबल. जब हमें सिर्फ मैचिंग रिकॉर्ड्स ही डिस्प्ले करने हैं तो हम यूज कर सकते हैं इनर जॉइन का. मैचिंग रिकॉर्ड्स के लिए हम इक्वी जॉइन भी यूज कर सकते हैं. इवन हमारे पास मैचिंग रिकॉर्ड्स प्रिंट करने के लिए नेचुरल जॉइन भी है. जब हम मैचिंग रिकॉर्ड्स इनर जॉइन और इक्वी जॉइन से डिस्प्ले करते हैं तो मैचिंग कॉलम रिपीटेडली डिस्प्ले होता है. बट इन केस ऑफ नेचुरल जॉइन इट डिस्प्लेज ओनली वंस. इक्वी जॉइन और नॉन इक्वी जॉइन के केस में हम वेयर क्लॉज का यूज करते हैं. इक्वी जॉइन में हम कंपैरिजन ऑपरेटर यूज करते हैं इक्वल, और नॉन इक्वी जॉइन में हम यूज करते हैं ग्रेटर देन, लेस देन, ग्रेटर देन इक्वल्स टू, और लेस देन इक्वल्स टू ऑपरेटर. होप आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गए होंगे. नाउ इट्स योर टर्न, गो एंड ट्राई टू योरसेल्फ. एंड देयर यू हैव इट. वी हैव कवर्ड ऑल द टाइप्स ऑफ जॉइन इन टुडेस एपिसोड. इफ यू फाउंड दिस वीडियो हेल्पफुल, गिव इट अ थम्स अप एंड बी श्योर टू सब्सक्राइब टू स्टे अपडेटेड. बट होल्ड ऑन, लर्निंग डजंट स्टॉप हियर. In our next video, there is truly exciting in store for you. We are gonna explore the connectivity to Python with MySQL. As always, your feedback and comments are incredibly valuable to me, so drop them in the comments below. Thank you for joining me today. Until next time, stay healthy, keep learning. I will see you in the next one.